वो कहती है सुनो जाना, मोहब्बत मोम का घर है, तपिश बदगुमानी के कहीं पिघलाना दें इसको। मैं कहता हूँ कि जिस दिल में ज़रा भी बदगुमानी हो, वहाँ कुछ और हो तो हो, मोहब्बत हो नहीं सकती। वो कहती है सदा ऐसे ही क्या तुम मुझको चाहोगे, कि मैं इसमें कमी हरगिज़ गवारा कर नहीं सकती। मैं कहता हूँ मोहब्बत क्या है ये तुमने सिखाया है, मुझे तुमसे मोहब्बत के सिवा कुछ भी नहीं आता। वो कहती है जुदाई से बहुत डरता है मेरा दिल, कि खुद को तुमसे हटकर देखना मुमकिन नहीं है अब। मैं कहता हूँ यही खदशे मुझे अक्सर सताते हैं, मगर सच है मोहब्बत में जुदाई साथ चलती है। वो कहती है तुम्हें मुझसे मोहब्बत इस कदर क्यों है, कि मैं एक आम सी लड़की तुम्हें क्यों खास लगती हूँ। मैं कहता हूँ कभी खुद को मेरी आँखों से तुम देखो, मेरी दीवानगी क्यों है ये खुद ही जान जाओगे। वो कहती है मुझे वार हफ्तगी से देखते क्यों हो, कि मैं खुद को बहुत ही कीमती महसूस करती हूँ। मैं कहता हूँ बताए जहाँ बहुत अनमोल होते हैं, तुम्हें जब देखता हूँ जिंदगी महसूस करता हूँ। वो कहती है मुझे अल्फाज के जुगनू नहीं मिलते, तुम्हें बतला सकूं दिल में मेरे कितनी मोहब्बत है। मैं कहता हूँ मोहब्बत तो निगाहों से छलकती है, तुम्हारी खामोशी मुझसे तुम्हारी बात करती है। वो कहती है बताओ ना किसे खोने से डरते हो, बताओ कौन है वो जिसको ये मौसम बुलाते हैं। मैं कहता हूँ ये मेरी शायरी है आईना दिल का, ज़रा देखो बताओ क्या तुम्हें इसमें नज़र आया। वो कहती है कि आतिफ जी बहुत बातें बनाते हो, मगर सच है कि ये बातें बहुत ही शाद रखती हैं। मैं कहता हूँ ये सब बातें फसाने एक बहाना है, कि पल कुछ जिंदगानी के तुम्हारे साथ कट जाएं, फिर इसके बाद खामोशी का दिलकश रक्स होता है, निगाहें बोलती हैं और लब खामोश रहते हैं, लब खामोश रहते हैं।